हेलो दोस्तों, मेरा नाम राम जी मिश्रा एंड आप सभी का स्वागत है हमारे इस वीडियो में। गाइस, आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास एंड इम्पोर्टेंट होने वाली है। गाइस, वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना। गाइस, आज की वीडियो में आपको हम बताएंगे, जैसे कि दोस्तों हमारे मोबाइल में कई बार दोस्तों हमको जितनी आवाज़ चाहिए होती है, लेकिन दोस्तों उतनी आवाज़ हमारे मोबाइल में नहीं मिल पाती, जिसके कारण दोस्तों हमको कई सारी प्रॉब्लम ढूंढनी पड़ती है। एंड दोस्तों कई सारे आपके MI के ओल्ड वर्जन मोबाइल है और वीवो का भी है और दोस्तों मोटोरोला के मोबाइल में तो हमको आवाज़ ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको हम सिंपली यही बताएंगे कि दोस्तों आप अपने मोबाइल की वॉल्यूम को आप दुगना कैसे बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में आपको हम सिंपली यही बताएंगे कि दोस्तों आप कैसे अपने मोबाइल के वॉल्यूम को दुगना तिगना कैसे बढ़ा सकते हो। सो गाइस, वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहना और साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि दोस्तों हम आप लोग सामने ऐसी टेक्निकल रिलेटेड वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को सिंपली स्टार्ट करते हैं छोटे से इंट्रो के बाद। तो दोस्तों जहाँ टाइम ना हम अपना वेस्ट करते हुए हम अपनी वीडियो को यहाँ पर सिंपली स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसके लिए हमको सिंपली एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, जिसकी दोस्तों मैं लिंक सिंपली वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये दोस्तों आपको वीडियो को लास्ट में बता दूंगा कि आप इसको कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आप सामने यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपली अपना ये यहाँ पर आपका जो ये एप्लीकेशन है आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पर खुलकर आ जाएगा। दोस्तों आपको ये थोड़ा लेट खुलेगा क्योंकि दोस्तों ये प्रोसेसिंग का टाइम लेगा एंड दोस्तों हमारे में यहाँ पर थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम भी है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो भी परमिशन मांगे आपको सिंपली अलाउ कर देना है। तो मैं यहाँ पर जिसको यहाँ पर जो भी आप मेरे मोबाइल में ये परमिशन मांगे तो मैं यहाँ पर सिंपली फटाक से अलाउ कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर सिंपली सारी परमिशन जितनी परमिशन है आप सिंपली सारी परमिशन को अलाउ कर देना है। तो मैं यहाँ पर सिंपली सारी परमिशन को जल्दी जल्दी अलाउ कर देता हूँ। परमिशन के अलाउ करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों आपको नेक्स्ट पर टैप करते रहना है। जो दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपली पूछे आप नेक्स्ट क्लिक करके आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर गो वेट कर लेना एंड दोस्तों आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आप सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर कुछ हमको सेटिंग्स करनी है हमारे वॉल्यूम को यहाँ पर बढ़ाने के लिए। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप यहाँ पर एक बार टैप कर देना है। टैप करने के बाद दोस्तों आपके सामने आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको मैक्सिमम अलाउ बूस्ट को आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर आपको टैप करके यहाँ पर दोस्तों आप सिंपली 90% कर लेना है। दोस्तों आप अगर 100 कर लोगे दोस्तों आपके मोबाइल में यदि वॉल्यूम का जो दोस्तों आपका वॉइस है वहाँ पर अगर ज़्यादा आ गई तो आपका स्पीकर भी फट सकता है। तो मैं यहाँ पर सिंपली यहाँ पर 90% रख लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर सिंपली बैक चला जाता हूँ। बैक चलने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ये जितने भी वॉल्यूम 60 है जो भी आपको देखने मिल रहे हैं आपको यहाँ पर सिंपली इसको ऊपर कर देना, सारे जितने भी हैं आपको परमिशन यहाँ पर दे देना। तो यहाँ पर दोस्तों ये फ्री एप्लीकेशन है यहाँ, इसीलिए यहाँ पर ऐड आते जाते हैं तो इसको आपको कट कर देना। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, दोस्तों आपको जो वॉल्यूम है वॉल्यूम वाले ऑप्शन को आप यहाँ पर सिंपली इसको फुल कर लेना। जैसे दोस्तों हम देख रहे हैं आप ऐसे ही करके इसको फुल कर देना। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपली दूसरे नंबर पर बूस्टर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपको भी इसको भी यहाँ पर सिंपली बूस्ट पर क्लिक कर देना। दोस्तों आपका ये 90% ही बढ़ेगा, क्योंकि दोस्तों हमने वहाँ पर लिमिट लगा कर रखी थी कि यहाँ पर हमारा सिंपली 90% ही बढ़ेगा। तो दोस्तों ऐसे ही करके आप सिंपली अपनी यहाँ पर वॉइस को यहाँ पर बूस्ट कर सकते हो और दोस्तों ज़्यादा आप अपनी वॉइस को दुगना तिगना बढ़ा सकते हो। आप सिंपली किसी भी एप्लीकेशन में जब दोस्तों आप सिंपली जाओगे दोस्तों आप वहाँ से आप अपनी वॉइस को दुगना इंक्रीज कर सकते हो। दोस्तों ऐसे ही करके जब दोस्तों आप सिंपली ऐसे हम यहाँ पर सिंपली अपना ये यूट्यूब है, यूट्यूब में दोस्तों मैं जिसको भी मैं यहाँ पर सिंपली प्ले करूँगा। प्ले करने के बाद दोस्तों जैसे कि यूट्यूब में मैं कोई सा भी सॉन्ग को प्ले करूँगा, प्ले करने के बाद दोस्तों आप सामने आके यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जैसे कि दोस्तों आप यहाँ से देख सकते हो। जो दोस्तों आप जब कोई भी यहाँ पर जैसे कि म्यूजिक प्ले करोगे आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पर जो आपको यहाँ पर ये आइकन देखने को मिल रहा होगा, जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर इसको लाया तो एक बार दोस्तों आप यहाँ पर टैप कर देना। दोस्तों आप यहाँ से भी चाहें जितना भी आप अपनी वॉइस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। दोस्तों है ना कमेंट, तो इसके लिए एक लाइक तो जरूर बनता है। ये दोस्तों आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों हम आप लोग सामने ऐसी टेक्निकल रिलेटेड वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन की लिंक सिंपली मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों आप वहां से जाकर सिंपली इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए आज की वीडियो को सिंपली एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।